हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ। आज मैं बात करने वाली हूँ सुबोक्सोल एल कफ सिरप के बारे में। तो ये है सुबोक्सोल एल कफ सिरप। इस वीडियो में हम जानेंगे इस सिरप के कॉम्पोजिशन के बारे में, इस सिरप का उपयोग हम कब कब कर सकते हैं, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, इसकी प्राइस क्या है और इसको लेने का सही तरीका और सही डोज क्या है और इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। आइए जानते हैं। यह सिरप लिवोसोलब्यूटामॉल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और गुआइफेनेसिन का कॉम्बिनेशन होता है। इस सिरप को बजाज फॉर्मुलेशंस द्वारा मैन्युफैक्चर किया जा रहा है और इसकी प्राइस 115 रुपीज़ है। इसका उपयोग मुख्य रूप से खांसी के लिए किया जाता है। खांसी भी विभिन्न प्रकार की होती है, जैसे ड्राई कफ, वेट कफ और एलर्जी कफ। तो इस सिरप का उपयोग आप बलगम वाली खांसी मतलब वेट कफ में कर सकते हैं। इस सिरप का उपयोग बलगम को पतला करने के लिए किया जाता है, यानी यह नाक, श्वास नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है और कम चिपचिपा बनाता है, जिससे इसे बाहर निकालना आसान हो जाता है। इसके उपयोग से कफ वाले पेशेंट को सांस लेने में आसानी होती है और सीने में जकड़न से राहत मिलती है। यह सिरप नाक बहने, छींकने, खुजली और आँखों से पानी निकलने जैसे एलर्जी से जुड़े लक्षणों को कम करने में भी हेल्प कर सकता है। इसके अलावा इसका उपयोग श्वसन समस्याओं के इलाज में, जैसे खांसी, ब्रोंकाइटिस मतलब सांस की नली में सूजन हो जाने पर और अस्थमा जैसी सांस से जुड़ी समस्याओं के इलाज के लिए भी किया जाता है। अगर बात करें इसकी डोजेज की, तो इसका डोज पेशेंट की स्थिति और लक्षणों की गंभीरता के आधार पर डॉक्टर द्वारा दी जाती है। लेकिन आपको जानकारी के लिए बता दूं, इस सिरप को एडल्ट को 10 ml दिन में 3 बार लेने की सलाह डॉक्टर द्वारा दी जाती है और चिल्ड्रन जो 5 साल से ऊपर के हैं तो उसको 5 ml लेने की सलाह दी जाती है। इस सिरप को यूज़ करने से पहले अच्छे से हिला लें, उसके बाद यूज़ करें। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो इस सिरप के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जैसे उल्टी होना, दस्त, नौजिया, पेट में दर्द, सिर दर्द, एलर्जिक रिएक्शन, इंक्रीज्ड और इरेगुलर हार्ट बीट और मांसपेशियों में ऐंठन की शिकायत हो सकती है। अगर ऐसे कंडीशंस आपको दिखाई देते हैं तो आप इस सिरप को लेना बंद कर दें और तुरंत डॉक्टर से मिलें। यह सिरप शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है। इस सिरप का उपयोग आप डॉक्टर के परामर्श के बाद ही करें, अपने अकॉर्डिंग इसे यूज़ ना करें। तो ये थी पूरी जानकारी सुबोक्सोल एल कफ सिरप के बारे में। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।